गाइस अभी हम लोग सांप घर पहुंच गए हैं। आप लोग देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल सा है। यहाँ पे भी टिकट लगता है, तो अभी टिकट करते हैं। क्या प्राइस है टिकट का वो भी मैं आप लोग को बताऊंगी। तो चलिए टिकट लेते हैं। तो गाइस हमने टिकट ले ली है। तो पर पर्सन यहाँ 10 रुपीज़ टिकट है। आप टिकट लेके अंदर जा सकते हैं। तो अभी हम लोग अंदर जाते हैं और आप लोग को पूरा दिखाऊंगी वहाँ पे क्या क्या सांप सब है।